गाइस अभी यहाँ पे जामुन का पेड़ गिर गया और देखो भाई सारे जामुन खा रहे हैं यहाँ पे। तो की ना तो गाइस जामुन तो किती बिल्डर डोगरो ने ना माल समाप्त हो गया। गाइस जामुन तो नहीं मिले, लिम्बोरिया मिल गई। चलो नसीब में नहीं था जो हमको मिला ही नहीं। बोल रहे हैं आंटी जी कि अगर वो वाला जामुन का पेड़ पड़ता ना तो उस पे जामुन बहुत सारी लग रही है। उसमें रहे ज्यादा। हाँ उसमें ज्यादा है। ओके गाइस तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जामुन तो हमें नहीं मिले ही नहीं।